नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे हीलिंग विथ आयुर्वेदा चैनल पर। आज मैं आपको ये कैसे आयुर्वेदिक योग के बारे में बताने जा रहा हूँ। उसको बनाने के लिए 3 चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। वो 3 चीज़ें आपको आसानी से घर पर मिल सकती है, पंसारी के यहाँ भी मिल सकती है। इस चूर्ण को बनाने के लिए 3 चीज़ों की ज़रूरत होती है। पहली चीज़ है सौंठ यानी सूखी अदरक, दूसरी चीज़ है काली मिर्च और तीसरी चीज़ है पीपली। इन तीनों का चूर्ण बनता है। इसे आयुर्वेद में त्रिकटु चूर्ण कहा जाता है। त्रि यानी 3, कटु यानी स्वाद में तीखा। इस चूर्ण के फायदे बहुत है। यह चूर्ण आपके घर में हमेशा रहना चाहिए। यह पाचन शक्ति को बढ़ाता है। यदि आपके छाती में बलगम जमा रहता है तो उसको पतला कर निकाल सकता है। यदि आपके पेट में गैस बनती है तो यह चूर्ण आपके लिए उपयोगी हो सकता है। तो चलो इस चूर्ण को कैसे बनाते हैं। आपको लेना है सौंठ, पीपली और काली मिरी समान मात्रा में लेना है। उसको अच्छी तरह साफ करके ज़रूरत पड़े तो छाया में सुखा ले। सुखाने के बाद इसका महीन चूर्ण बना ले। इस चूर्ण को कांच की एयर टाइट बोतल में भरकर रखें। यह बन गया आपका त्रिकटु चूर्ण। आपको यह चूर्ण मेडिकल में बना बनाया मिल सकता है। बहुत सारी आयुर्वेदिक कंपनियां हैं, यह चूर्ण बनाती है। त्रिकटु चूर्ण के प्रमुख फायदे। फायदा नंबर 1, अजीर्ण और अपच में सहायक। यदि आपका भोजन पचता नहीं है, भोजन के बाद भारीपन, गैस या डकारें आती है, तो त्रिकटु चूर्ण पाचन अग्नि को प्रोत्साहित करने में सहायक माना जाता है। इससे भोजन का पाचन बेहतर होने में मदद मिल सकती है। फायदा नंबर 2, भूख बढ़ाने में सहायक। जिन लोगों को भूख कम लगती है उनमें आयुर्वेद के अनुसार यह अग्नि को जागरूक करने वाला योग माना गया है। फायदा नंबर 3, कफ कम करने में उपयोगी। छाती में जमा कफ, बार बार बलगम बनना या कफ प्रकृति की समस्या में त्रिकटु का उपयोग किया जाता है। ये त्रिकटु चूर्ण इन समस्याओं में लाभदायक माना जाता है। खांसी में सहायक, विशेषकर कफयुक्त खांसी में यह लाभदायक माना जाता है। फायदा नंबर 5, गले के रोगों में सहायक। गले में कफ, गले में भारीपन या आवाज़ बैठने जैसी समस्याओं में त्रिकटु चूर्ण पारंपरिक रूप से उपयोग किया जाता है। फायदा नंबर 6, पाचन शक्ति को सहयोग। आयुर्वेद में इसे दीपनीय और पाचनीय योग माना गया है, अर्थात यह पाचन प्रक्रिया को सहयोग देने में मदद करता है। फायदा नंबर 7, कफज विकारों में उपयोगी। कफ प्रधान प्रकृति वाले लोगों में उचित सलाह से यदि लिया जाए तो इसका फ़ायदा अच्छा होता है, ये फ़ायदेमंद होता है। सेवन कैसे करें। जो वयस्क लोग हैं वो पाव चम्मच यानी 2 ग्राम तक त्रिकटु चूर्ण शहद में अच्छी तरह मिलाकर सुबह शाम ले। यदि छोटे बच्चे हैं यानी कि
10 या 12 साल के ऊपर के बच्चे हैं उनको ये ग्राम त्रिकटु चूर्ण शहद में अच्छी तरह मिलाकर उनको चटाएं। किन लोगों को सावधानी रखनी चाहिए? जिनके पेट में अल्सर है, अधिक एसिडिटी या पित्त प्रकृति वाले, गर्भवती महिलाएं और 12 साल से कम उम्र वाले बच्चे, इन्हें डॉक्टर की सलाह बिना लेना नहीं चाहिए। दोस्तों, त्रिकटु चूर्ण केवल 3 मसालों का मिश्रण नहीं है, बल्कि आयुर्वेद का एक प्रसिद्ध योग है। लेकिन याद रखें, हर अच्छी औषधि भी सही व्यक्ति, सही मात्रा और सही समय पर ही लाभ देती है। दोस्तों, यह साधारण सी 3 चीज़ों से बनने वाला चूर्ण होने के बावजूद भी यह बहुत लाभदायक चूर्ण है। यह सबके घरों में होना चाहिए। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करना ना भूलें। स्वस्थ रहे, मस्त रहे और सही जानकारी के साथ आयुर्वेद अपनाएं। धन्यवाद।